तो दिखाते हैं फुल आरपीएम कैसे खोले। लोड गियर में नहीं उठन जय, लोड गियर में नहीं उठन। एक गियर दाग, एक गियर। क्या रखता एक गियर दाग जी, एक गियर। लोड गियर हटावा, लोड गियर वो हटावा जी, लोड गियर वो हटावा नहीं वो कैसे पार भागेशन में ये लोड गियर वो हटावा जी। एक गियर दहा कहाँ ने रुका, एक गियर दहा कहाँ लोड करा, लोड गियर हटावा होने नहीं हल्का तो अचानक उठाए पक नहीं हल्का तो एक्सीलेटर बात आग जी बर को क्या जी। हां ये घाटे पीछे जा आ रहे जी, आ रहे साला।